Hello friends, welcome to the channel English with Devangan sir. Today we are here with General Financial Rule Part 4 and this is going to be the last part in General Financial Rule. So far we have already discussed 150 questions and today we will be discussing 40 questions and you can say complete GFR is done. You can expect 8 to 9 marks if you have seen the video completely. For your convenience, what I am going to do today in the evening, I will upload one complete marathon video that may be of 1.5 hours, including part 1, part 2, part 3, and part 4. So, altogether, 4 parts you will be getting. Friends, if you have not subscribed the channel so far, just subscribe it, your subscription, and pressing the like button. And making comments encourage me to go ahead. Meanwhile, I want to tell you one thing. I had stopped making videos. I thought there are lots of videos available in YouTube, but it's all your love, affection, respect that you people have given me comments, and once again I am here. So friends, without wasting much of time, we will begin with, let me clarify what we are going to do today. Today we will be focusing on bidding conditions, how the bids are rejected, what is technical bidding, financial bidding, rules for compendium of advance and advance for computer and advance for TA, LTC settlement and all. So friends, let us begin today's task with question number 151. And here we go. Question number 151 says, which of the following statement is correct in terms of bidding procedure? जो bidding procedure होती है, उस procedure में इनमें से कौन सी term सही है? That is our question. So let's read on. Any new condition can be brought in for evaluation of bids. ये तो नहीं है. अचानक से आप कोई condition थोड़ी ले आएंगे. Bidders can modify, alter their bids after expiry of the deadline. Not at all. ये तो हो ही नहीं सकता. Negotiation with bidder can be done. Negotiation हमको करना ही नहीं है. So contracts should ordinarily be awarded to the lowest evaluated bidder who is qualified to perform satisfactorily. Yes, this is the correct answer. Now moving to question number 152. When is rejection of all bids justified? Rejection कब justified होगा? When effective competition is lacking, then you can say the bid rejection of bid is done and it is justified as well. 153. Arrange the following procedures to be followed by a department in the sequence of their happening to ensure correct execution of work. Correct execution of work जो करना है आपको उसमें कौन सा प्रोसीजर फॉलो होगा? तो पहले हम प्रोसीजर को पढ़ ले और फिर यहाँ पे लिखते जाएंगे कि कौन सा चीज कैसे लागू होगा. प्रिपरेशन ऑफ डिटेल्ड डिजाइन एंड एस्टिमेट, बिल्कुल ठीक है. ओपन टेंडर टू बी कॉल्ड, ये भी ठीक है. एग्जीक्यूशन ऑफ कॉन्ट्रैक्ट एग्रीमेंट, ये भी ठीक है और सिक्वेंस में लग रहा है. एंड देन फाइनल पेमेंट विल बी डन. यस राइट, तो यही सिक्वेंस होता है 1 2 3 4. तो देखिए 1 2 3 4 का ऑप्शन आपका ऑप्शन ए में ही दिया हुआ है. तो आंसर फॉर 153 इज ए. हमको क्या करना होगा, अगर यहाँ पे ए आंसर नहीं होता तो फिर आप पहले चारों पढ़िए, फिर आप लगाइए कि पहले नंबर पे पहला आएगा, फिर उसके बाद में तीसरा आएगा, उसके बाद में चौथा आ रहा है, फिर दूसरा आ रहा है. दैट वे वी कैन से एंड देन वी विल सी द सीक्वेंस रादर देन लुकिंग टू द ऑप्शन. अगर आप ऑप्शन देखिए ये फिर ये बी में देखे इसका ऑप्शन ये, फिर सी, ऐसे नहीं करना है बल्कि आपको जिस तरीके से मैंने बताया कि आप वहां पे लिख लीजिए और फिर कीजिए. क्वेश्चन नंबर 154. डिटेल्स ऑफ स्पेसिफिकेशंस, प्राइसेस एंड अदर सैलिएंट फीचर्स ऑफ डिफरेंट रेट कॉन्ट्रैक्टेड आइटम विल बी अपलोडेड ऑन द वेबसाइट. पर ये सब किसके द्वारा अपलोड किया जाएगा, कल भी हम इसकी चर्चा कर चुके थे. सीपी, सेंट्रल परचेस ऑर्गेनाइजेशन, सेंट्रल परचेस ऑर्गेनाइजेशन जो होगा वो ये सारा स्पेसिफिकेशन, प्राइस एंड अदर सैलिएंट फीचर ऑफ डिफरेंट रेट कॉन्ट्रैक्टेड आइटम ये अपलोड करेंगे ताकि वो हमारे लिए अवेलेबल हो. क्वेश्चन नंबर 155. व्हाट इज द कॉस्ट चार्ज्ड
टू डाउनलोड टेंडर डॉक्यूमेंट। टेंडर डॉक्यूमेंट को डाउनलोड करने के लिए कोई चार्ज नहीं होता है, उसे कोई भी डाउनलोड कर सकता है, सो नो कॉस्ट। क्वेश्चन नंबर 156, मैच द फॉलोइंग अकाउंट्स विद देयर रिस्पेक्टिव फॉर्म। हाँ, इन सब के लिए अलग अलग फॉर्म्स होते हैं, तो किसके लिए कौन सा फॉर्म है ये आपको याद करने की जरूरत है। फिक्स्ड असेट के लिए कौन सा है, कंज्यूमेबल के लिए कौन सा है, लाइब्रेरी बुक्स के लिए कौन सा है, और असेट्स ऑफ हिस्टोरिकल वैल्यू कौन सी है। तो मैंने यहाँ पे इसको आपकी कन्वीनियंस के लिए सीक्वेंस में जमाया है, देख लीजिए। याद रखेंगे GFR 18 फॉर्म जो होता है लाइब्रेरी बुक्स का होता है, 22 जो होता है फिक्स्ड असेट्स का होता है, 23 जो होता है कंज्यूमेबल होता है, और 24 जो होता है वो हिस्टोरिकल वैल्यू के होते हैं। आई होप फ्रेंड्स इट इज क्लियर, एंड दीज नीड्स टू बी लर्न। तो ये सारे क्राइटेरिया हमारे किसमें मैच होते हैं, आंसर नंबर ए में मैच होते हैं। देखिए पहले का तीसरा, फिक्स्ड असेट का तीसरा मतलब 22 GFR 22, तो ये 22 लिखा हुआ है। इसमें लिखा है सेकंड का फर्स्ट, कंज्यूमेबल का फर्स्ट, फर्स्ट क्या है GFR, कंज्यूमेबल का GFR 23, तो आप इससे लर्न कर लीजिए, यहां से आपको आसान हो जाएगा। आगे बढ़े दोस्तों, 157 नंबर का प्रश्न है आपके सामने, आइडेंटिफाई अ रीजन फॉर विच अ बिडर शेल नॉट बी बार्ड। शेल बी बार्ड के क्वेश्चन तो हमने बहुत देखे हैं कि इस कारण से उसे बार किया जाएगा, उस कारण से उसे बार किया जाएगा, लेकिन कौन से ऐसे कारण है जिसके कारण आप उसे बार नहीं करेंगे, इस प्रकार का प्रश्न पहला प्रश्न है, तो बहुत ध्यान से पढ़ने की आवश्यकता है। व्हेन ही इज कन्विक्टेड ऑफ एन ऑफेंस अंडर प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट, तो भी ये करना पड़ेगा उसको बार। व्हेन द बीडर मेक्स द हाईएस्ट कोर्ट, भैया ऐसा कर रहा है तो हम उसका वेलकम करेंगे, उसे बार थोड़ी ना करेंगे। व्हेन ही इज कन्विक्टेड, जहां कन्विक्टेड वर्ड आ गया तो फिर तो बार्ड ही है। वेदर व्हेन द बिडर हैज ब्रीच्ड द कोड ऑफ इंटीग्रिटी, फिर तो बार्ड ही है। तो केवल ये कंडीशन ऐसी है कि इस कंडीशन में हम उसे बार नहीं करेंगे बल्कि वेलकम करेंगे। राइट द फुल फॉर्म ऑफ CPP, ये हम पहले पढ़ चुके हैं, आपको ध्यान होगा, और इसका उत्तर भी मैं दे चुका हूं पार्ट 2 में। तो CPP क्या है आप बता देंगे, सेंट्रल पब्लिक प्रोक्यूरमेंट पोर्टल, सेंट्रल पब्लिक प्रोक्यूरमेंट पोर्टल। लास्ट का पी जो होता है प्रोटोकॉल नहीं होता है, पोर्टल होता है, ये याद रखिएगा। देखिए लास्ट में पोर्टल वर्ड केवल एक में ही आया है, तो इस बात को ध्यान रखेंगे। ई प्रोक्यूरमेंट अकॉर्डिंग टू GFR में, GFR के अकॉर्डिंग ई प्रोक्यूरमेंट का क्या मतलब होता है। इट इज यूज ऑफ इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी इन द प्रोक्यूरमेंट प्रोसेस, दैट इज नोन एज ई प्रोसेस। इन अ 2-बिट सिस्टम व्हाट आर द 2 बिट्स, बहुत अच्छा प्रश्न है और आप सभी बहुत अच्छे से जानते हैं ये 2 बिट जो होते हैं वो क्या होते हैं। एक तो टेक्निकल बिट होता है और एक फाइनेंशियल बिट होता है, ये आपको पता ही है। आंसर यहाँ पे देख लीजिए, पहला और तीसरा, तो पहला और तीसरा कहाँ दिया हुआ है, ये ए में दिया हुआ है, तो 160 का आंसर हो जाएगा ए। 2-बिट सिस्टम मतलब टेक्निकल बिट और फाइनेंशियल बिट। उसी पे एक और प्रश्न है आपके सामने, इन अ 2-बिट सिस्टम हाउ शुड द बिट बी इवेलुएटेड। 2-बिट सिस्टम में हम बिट को कैसे इवेलुएट करते हैं, ये हमारा प्रश्न है। तो मैं आपको बता दूं, द टेक्निकल बिट शुड बी ओपन एट द फर्स्ट, ये करेक्ट आंसर है, द टेक्निकल बिट शुड बी ओपन एट द फर्स्ट इंस्टेंस एंड इवेलुएटेड। टेक्निकल बिट को पहले खोलेंगे और उसे इवेलुएट करेंगे, उसके बाद में द फाइनेंशियल बिट ऑफ द एक्सेप्टेबल टेक्निकल ऑफर शुड बी ओपन एट द सेकेंड स्टेज। इतना आप सभी जानते हैं बहुत अच्छे से, इसमें आई डोंट थिंक इट नीड्स मच एक्सप्लेनेशन। व्हाट इज परफॉर्मेंस सिक्योरिटी, अच्छा प्रश्न है, परफॉर्मेंस सिक्योरिटी किसे कहते हैं। तो परफॉर्मेंस सिक्योरिटी इज टू इंश्योर ड्यू टू परफॉर्मेंस ऑफ अ कॉन्ट्रैक्ट एन अमाउंट ऑफ 5 to 10% ऑफ कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू इज डिपॉजिटेड विद द गवर्नमेंट एंड दिस इज कॉल्ड परफॉर्मेंस सिक्योरिटी। 5 से 10% जमा होता है और हम उसे परफॉर्मेंस सिक्योरिटी कहते हैं, इट इज डिपॉजिटेड टू द गवर्नमेंट। आई होप इट इज क्लियर। व्हाट आर द कंडीशंस टू बी सेटिस्फाइड व्हेन ओनली 1 बिट इज सबमिटेड। कई केसेस में ऐसा होता है केवल 1 बिट सबमिट हुआ है,
ऐसे केसेस में आप क्या करेंगे? तो द प्रोक्योरमेंट वॉज प्रॉपरली एडवर्टाइज, वट आर द कंडीशंस टू बी सेटिस्फाइड व्हेन ओनली वन बिड इज सबमिटेड? द प्रोक्योरमेंट वॉज प्रॉपरली एडवर्टाइज एंड सफिशियंट टाइम वॉज गिवन फॉर सबमिशन ऑफ बिड? हम देखेंगे कि हमने ऐसा किया कि नहीं किया. फिर द क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया वर नॉट अनड्यूली रिस्ट्रिक्टेड, हमने कोई बहुत ज्यादा रिस्ट्रिक्शन तो नहीं लगा रखे थे, ये देखेंगे. प्राइजेस आर रिजनेबल इन कंपेरिजन टू मार्केट वैल्यू, ये देखेंगे. इसका मतलब है ऑल द अबव, दीज आर द कंडीशन दैट वी नीड टू सेटिस्फाई व्हेन ओनली वन बिड इज सबमिटेड. क्वेश्चन नंबर 164, व्हेन अ लिमिटेड टेंडर रिजल्ट इन ओनली वन, व्हेन अ लिमिटेड टेंडर रिजल्ट्स इन ओनली वन इफेक्टिव ऑफर, इट शैल बी ट्रीटेड एज, केवल एक ही इफेक्टिव ऑफर आ रहा है आपके पास में, तो आप उसे क्या मानेंगे? उसे हम मानेंगे सिंगल टेंडर कॉन्ट्रैक्ट, सिंगल टेंडर कॉन्ट्रैक्ट. हाँ, ये प्रश्न भी हम कर चुके हैं, आपको ध्यान होगा, मैंने लिख के बताया था आपको QCBS और नोट्स में दिया था पार्ट 2 में. दोस्तों देखो, यदि आपने ध्यान से पढ़ाई किया है तो प्रश्न रिपीट हो रहे हैं, और यदि प्रश्न रिपीट हो रहे हैं तो यू शुड नो द आंसर, तभी आप कह सकते हैं कि आपने उसको ठीक से पढ़ा है. तो चलिए, मुझे नहीं लगता इसका उत्तर देने की आवश्यकता है, लेकिन जो दोस्त पार्ट 1, पार्ट 2, पार्ट 3 नहीं देखे उनके लिए मैं बता दूं, इट इज क्वालिटी एंड कॉस्ट बेस्ड सिलेक्शन, क्वालिटी एंड का कॉस्ट बेस्ड सिलेक्शन. सो 165 का ए उत्तर है. 166, अ कॉम्पिटेंट अथॉरिटी कैन ग्रांट एडवांसेस फ्रॉम डैश इन अकॉर्डेंस विथ प्रोविजन कंटेंट इन द कंपेडियम ऑफ रूल्स ऑन एडवांस. कौन कॉम्पिटेंट कॉम्पिटेंट अथॉरिटी कहां से आपको एडवांस देंगे? एज पर द रूल, एज पर द कंपेंडियम ऑफ रूल्स ऑफ एडवांस, यहां से एडवांस के क्वेश्चन चालू हो जाते हैं, तो वो आपको देंगे पब्लिक फंड से, कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से नहीं देंगे, प्रोविडेंट फंड बैलेंस नहीं देंगे, पब्लिक अकाउंट ऑफ इंडिया से नहीं देंगे, किससे देंगे? पब्लिक फंड से देंगे. हु कैन स्पेसिफाई द रेट ऑफ इंटरेस्ट फ्रॉम टाइम टू टाइम इन रिस्पेक्ट ऑफ एडवांसेस ग्रांटेड एज पर प्रोविजंस ऑफ कंपेडियम ऑफ एडवांस? तो रेट ऑफ इंटरेस्ट डिसाइड करने का हक किसको जाता है? मिनिस्ट्री ऑफ, हालांकि RBI करती है बैंक के लिए, लाइक वाइज मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस इज रिस्पॉन्सिबल फॉर ऑल दीज थिंग्स. क्वेश्चन नंबर 168, इन केस ऑफ डिफॉल्ट व्हाट इज द पेनल इंटरेस्ट चार्जेबल फॉर एडवांस रेगुलेटेड अंडर रूल 39 to 84 ऑफ कंपेडियम ऑफ रूल्स ऑफ एडवांसेस? कितने परसेंट का आपको पेनल इंटरेस्ट लगता है? तो ये हमेशा 2% का लगता है, ध्यान रखेंगे, 2% ओवर द इंटरेस्ट रेट ऑन द प्रोविडेंट फंड बैलेंस. दोस्तों मैं कहीं तेज तो नहीं जा रहा हूं? यदि आपको ऐसा लग रहा है कि आई एम रनिंग फास्ट, सो यू कैन टेल मी दैट थिंग्स आर गोइंग फास्टर इन द कमेंट सेक्शन, सो दैट इन द नेक्स्ट वीडियो आई विल बी अ बिट स्लोअर. मैं इस बात का भी ध्यान रखता हूं कि कम समय में अधिक से अधिक प्रश्न हो, लेकिन इसका ये मतलब भी नहीं है कि हम केवल प्रश्न करते जाए और वो चीजें समझ में ना आए. जहां पे एक्सप्लेनेशन की आवश्यकता होती है, मेरा पूरा प्रयास रहता है कि मैं सारी चीजें आपके लिए एक्सप्लेन करूं. प्रश्न 169 की ओर बढ़ते हैं. क्वेश्चन नंबर 169, अंडर व्हाट सर्कमस्टेंसेस इज इंटरेस्ट नॉट चार्जेबल ऑन द आउटस्टैंडिंग बैलेंस ऑफ इंटरेस्ट बियरिंग एडवांस सैंक्शन टू अ गवर्नमेंट सर्वेंट? प्रश्न को समझा दे पहले, अंडर व्हाट सर्कमस्टेंसेस, कौन सी परिस्थितियों के तहत इज इंटरेस्ट नॉट चार्जेबल ऑन आउटस्टैंडिंग बैलेंस ऑफ इंटरेस्ट बियरिंग एडवांस सैंक्शन टू अ गवर्नमेंट सर्वेंट? वो कौन से कंडीशन पे आप गवर्नमेंट सर्वेंट को ये चीजें करेंगे? ऑन सुपर एनम, ऑन टर्मिनेशन, सुपर एनम हो गया तो नहीं करेंगे, टर्मिनेशन हो गया तो नहीं करेंगे, रेजिग्नेशन हो गया तो नहीं करेंगे, बियॉन्ड द डेट ऑफ डेथ ऑफ द गवर्नमेंट सर्वेंट? ध्यान रखेंगे, इन केस एन एम्प्लॉय डाइज, उसके पास भी LTC एडवांस से लेकर DA एडवांस और बहुत सारी चीजें रहती है जिसके नियमों का हमें जानकारी नहीं होती है. ज्यादा अच्छा है हम अपने परिवार वालों को ये सारे नियम बता के रखें, ताकि द बेनिफिट दैट वी डिजर्व शुड बी रिसीव्ड बाय द फैमिली मेंबर्स. एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से इन चीजों को याद रखना तो अलग चीज है, ठीक
ठीक है, वो तो करना ही है, लेकिन साथ ही साथ हमें अपने परिवार वालों को ये सारी बातें बता के रखनी चाहिए कि हम इन सब सुविधाओं के हकदार हैं, क्योंकि हमारे बात तो कोई नहीं, तो दे शुड नो, क्योंकि हम तो वहां रहेंगे नहीं उनको बताने के लिए। क्वेश्चन नंबर 170, हाउ इज द अमाउंट ऑफ एडवांस एक्सेप्ट मिसलेनियस एडवांसेस राउंडेड ऑफ आफ्टर द सेम इज डिटरमाइंड। अमाउंट ऑफ एडवांस होता है उसे राउंडेड ऑफ किया जाता है, तो उसे किस रूप में राउंडेड ऑफ किया जाता है, नियरली 100, 10, 100 आर नो राउंड ऑफ आर 500, ये हमारा प्रश्न है। तो इट इज राउंडेड टू 50 रुपीज, जैसे इनकम टैक्स में अब 100 रुपीज में राउंडेड होता है। विच ऑफ द फॉलोइंग कैटेगरी ऑफ गवर्नमेंट सर्वेंट आर एलिजिबल फॉर ग्रांट ऑफ कंप्यूटर एडवांस। हाँ भाई, कंप्यूटर एडवांस पे बहुत सारे प्रश्न आएंगे, ध्यान रखिएगा, कंप्यूटर एडवांस पे बहुत सारे प्रश्न आएंगे। और मैं आपको बता दूं, कंप्यूटर एडवांस को आप जो लेते हैं तो कितने इंस्टॉलमेंट में आप उसे वापस कर सकते हैं, कितनी बार ले सकते हैं, 9 बार ले सकते हैं आप कंप्यूटर एडवांस, बताइए। लेकिन ऐसा नहीं है कि इस साल ले लिया, अगले साल ले लिया, भाई उसमें कुछ गैप होगा, 3 साल के गैप में ही आप ले पाएंगे। चलिए अभी हम देखते हैं प्रश्न, प्रश्न आते जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 171, हियर वी गो। विच ऑफ द फॉलोइंग कैटेगरी ऑफ गवर्नमेंट सर्वेंट आर एलिजिबल फॉर ग्रांट ऑफ कंप्यूटर लेवल 10 6। आपको मैं बता दूं, सारी कैटेगरी अवेलेबल होती है, सारी कैटेगरी एलिजिबल होती है कि वो एडवांस ले सके। ऑल द गवर्नमेंट एम्प्लॉई कैन अप्लाई फॉर एडवांस इन कंप्यूटर, फॉर कंप्यूटर। हाउ मेनी टाइम्स इज कंप्यूटर एडवांस एडमिसिबल टू अ गवर्नमेंट सर्वेंट इन इंटायर सर्विस, पूरी लाइफ टाइम के दौरान, पूरी सर्विस के दौरान वो कितनी बार ले सकता है? 5 बार कंप्यूटर एडवांस ले सकता है। भाई कंप्यूटर की चीजें खराब हो गई, भाई लैपटॉप हमने लिया था, 3 साल में खराब हो गया, 4 साल में खराब हो गया, फिर से चाहिए हमको एडवांस। व्हाट इज द मिनिमम पीरियड फॉर ग्रांट ऑफ सेकेंड और सब्सिक्वेंट कंप्यूटर एडवांस। हाँ, एक आपने ले रखा है, उसके बाद भले उसकी इंस्टॉलमेंट पूरी नहीं हुई है, दूसरा आप ले सकते हैं, लेकिन कम से कम कितना गैप होना चाहिए? तो आपके पहले एडवांस और दूसरे एडवांस के बीच में कम से कम 3 साल का अंतर होना चाहिए। एक प्रश्न और आएगा भी कि मैक्सिमम आप कितने इंस्टॉलमेंट में उसे पे कर सकते हैं, वो भी बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन होने वाला है। चलिए क्वेश्चन नंबर 174, हम आगे बढ़ते हैं। स्टेट द क्वांटम ऑफ पर्सनल कंप्यूटर एडवांस एडमिसिबल टू अ गवर्नमेंट सर्वेंट। हाँ, कितना एडवांस उसे दिया जा सकता है, कंप्यूटर के लिए कितना एडवांस दिया जा सकता है? तो उसे 50,000 और एक्चुअल प्राइस ऑफ पर्सनल कंप्यूटर व्हिचएवर इज लोअर, जो भी उनमें कम हो। आप 65,000 का कंप्यूटर लीजिए तो आपको 50,000 मिल जाएगा, लेकिन आप 35,000 का कंप्यूटर ले रहे हैं तो आपको 35,000 ही मिलेगा। इज दैट क्लियर टू यू? व्हाट इज द मैक्सिमम नंबर ऑफ मंथली इंस्टॉलमेंट प्रिस्क्राइब्ड फॉर रिकवरी ऑफ कंप्यूटर एडवांस, जिस प्रश्न की मैं बात कर रहा था, तो आप उसे 150 किस्तों में दे सकते हैं, 150 महीनों की किस्तों में आप दे सकते हैं। एक कंप्यूटर एडवांस चल रहा है तो आप दूसरा भी ले सकते हैं, लेकिन कम से कम 3 साल का अंतर होना चाहिए। इन सब चीजों को ध्यान रखें, हो सकता है इनमें से कुछ प्रश्न पूछे जाए। अंडर व्हाट सर्कमस्टेंसेस इज एन एडवांस ऑफ ट्रेवलिंग अलाउंस ऑन ट्रांसफर नॉट एडमिसेबल टू अ गवर्नमेंट सर्वेंट। ट्रेवलिंग अलाउंस के ट्रांसफर पे ट्रेवलिंग अलाउंस तो मिलता ही मिलता है, लेकिन कौन सा केस है भाई? आप म्यूचुअल ट्रांसफर जब आप लेते हैं, आपने खुद ने चुना है, उस केस में आपको टीए दिए नहीं मिलेगा, उस पर एडवांस नहीं मिलेगा, इस बात को ध्यान रखेंगे, और आप सभी जानते भी होंगे इस बात को। 177, हेड ऑफ ऑफिस में सैंक्शन टू एडवांस टू अ गवर्नमेंट सर्वेंट टू कवर पर्सनल ट्रेवलिंग एक्सपेंसेस फॉर अ पीरियड नॉट एक्सीडिंग। भाई उसके पर्सनल एक्सपेंसेस जो होंगे उसके लिए उसे लोन सैंक्शन कर सकते हैं, बट नॉट एक्सीडिंग 30 डेज, ध्यान रखेंगे। व्हाट इज द मीनिंग ऑफ पर्सनल ट्रेवलिंग एक्सपेंसेस, ये ऊपर जो प्रश्न आया है, फॉर ग्रांट ऑफ टूअर एडवांस टू अ गवर्नमेंट सर्वेंट। किसी गवर्नमेंट सर्वेंट को हम टूअर एडवांस देते हैं तो उसमें पर्सनल ट्रेवलिंग एक्सपेंसेस का क्या मतलब होता है? भाई उसमें स्टीमर या रेल या एयरफेयर से सफर किया वो होता है, इंसिडेंटल जो चार्जेस होते हैं वो होता है, डेली अलाउंसेस होते हैं वो भी होता है, इसका मतलब ये तीनों मिला के क्या बनते हैं? पर्सनल ट्रेवलिंग एक्सपेंसेस, जो कि आपको नहीं दिया जाता। नाउ व्हाट इज द मैक्सिमम अमाउंट ऑफ एलटीसी एडवांस एडमिसिबल टू अ गवर्नमेंट सर्वेंट। हम सभी जानते हैं, हम जब टिकट प्रोड्यूस करते हैं तो उसका हमें 90% ऑफ एस्टिमेटेड कॉस्ट ऑफ जर्नी ऑफ बोथ द वेज, 90% तक हमें एडवांस दिया जा सकता है। प्रश्न 180 की ओर बढ़ते हैं। व्हेन विल द
LTC claim of a government servant fall due for payment. LTC claim जो है वो कब ड्यू होता है पेमेंट के लिए? ऑन द डेट सक्सीडिंग द डेट ऑफ कंप्लीशन ऑफ द रिटर्न जर्नी. ऑन द डेट सक्सीडिंग द डेट ऑफ कंप्लीशन ऑफ द रिटर्न जर्नी. रिटर्न जर्नी करने के बाद ही आप क्लेम क्लेम के लिए वो ड्यू हो जाता है. अब कितने दिन में सबमिट कर सकते हैं, हमने पिछले प्रश्न में पढ़ा था टीए का एलटीसी का रूल, तो उसे भी ध्यान रखेंगे. ये प्रश्न में पूछे जाते हैं. एलटीसी पे बहुत सारे प्रश्न रहते हैं, चूंकि ये जीएफआर इन एडवांसेस है तो हम एडवांस में भी एलटीसी के कुछ क्वेश्चंस को कवर कर रहे हैं. हाउ मेनी टू एडवांस शैल बी अलाउड टू रिमेन आउटस्टैंडिंग एट ए टाइम. मतलब ऑलरेडी एक एडवांस ले चुके हैं आप, उसके अलावा वो आउटस्टैंडिंग में है अभी, और फिर कितने एडवांस आप ले सकते हैं? तो आप दो से ज्यादा एडवांस नहीं ले सकते. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं. हु विल सैंक्शन एन एडवांस टू एन ऑफिसर ऑफ द आर्कोलॉजिकल सर्वे फॉर द परचेस ऑफ एंटिक्विटीज. आर्कोलॉजिकल सर्वे में एंटिक्विटीज परचेस करने के लिए एडवांस कौन से ऑफिसर सेंक्शन करेंगे? तो डायरेक्टर जनरल ऑफ आर्कोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, डायरेक्टर जनरल ही एडवांस सेंक्शन करेंगे, बिकॉज यू नीड टू परचेस एंटिक्विटीज. व्हाट इज द मैक्सिमम अमाउंट ऑफ इमीडिएट रिलीफ ग्रांट टू अ फैमिली ऑफ डिसीज्ड गवर्नमेंट सर्वेंट. हाँ देखिए, हम गवर्नमेंट एम्प्लॉयज हैं, इन केस ऑफ डेथ ऑफ एन एम्प्लॉय द फैमिली इज गिवन इमीडिएट रिलीफ. दैट वी नीड टू टेल टू अवर फैमिली मेंबर, ओनली देन दे विल बी एबल टू अवेल दिस अपॉर्चुनिटी. तो वो कितना होता है? वो 25,000 रुपया होता है. 25,000 रुपये का इमीडिएट रिलीफ मिलता है. वट इज द टाइम लिमिट फॉर एडजस्टमेंट ऑफ एडवांस ग्रांटेड एज इमीडिएट रिलीफ टू अ फैमिली ऑफ डिसीज्ड गवर्नमेंट सर्वेंट अंडर रूल 79 ऑफ कंपोडियम ऑफ रूल्स ऑफ एडवांस. वो जो 25,000 रुपये दिया गया है वो एक्चुअली इट इज एडवांस. अब उस एडवांस को भी सेटल करने का अपना तरीका होता है, दैट इज मेंशन्ड इन रूल 79 ऑफ कंपेंडियम ऑफ रूल्स ऑन एडवांसेस. तो उसे किस तरीके से सेटल किया जाएगा? विद इन अ पीरियड ऑफ 6 मंथ फ्रॉम द डेट ऑफ सेंक्शन. जिस डेट को सेंक्शन हुआ है उसे अगले 6 महीने के बीच में उसे सेटल करने की आवश्यकता होगी. बट एटलीस्ट द फैमिली विल मीट ऑल द एक्सपेंसेस एंड दैट इज वाई दिस इमीडिएट रिलीफ इज गिवन. नाउ व्हाट इज द मैक्सिमम क्वांटम ऑफ ट्रेवलिंग अलाउंस टू बी ग्रांटेड टू द फैमिली ऑफ द डिसीज्ड गवर्नमेंट सर्वेंट. गवर्नमेंट सर्वेंट हु हैज डाइड, उनके फैमिली मेंबर को मैक्सिमम क्वांटम ऑफ ट्रेवलिंग अलाउंस टू बी ग्रांटेड कितना होगा? इट विल बी 3/4 ऑफ द प्रोबेबल अमाउंट ऑफ डीए एडमिसिबल. ये होगा, इस बात को ध्यान रखेंगे, इस बात को ध्यान रखेंगे. ऑल राइट, नाउ क्वेश्चन नंबर 186. व्हाट इज द पीरियड प्रिस्क्राइब टू रेंडर अकाउंट ऑफ एडवांस ऑफ टीए बाय द फैमिली ऑफ द डिसीज्ड इफ द फैमिली ट्रेवल्स इन मोर देन वन बैच. हम टीए एलटीसी में भी होता है कि हम एक बैच, दो बैच, तीन बैच में ट्रेवल कर सकते हैं. अगर यहाँ पे भी व्हाट इज द पीरियड प्रिस्क्राइब्ड टू रेंडर अकाउंट्स ऑफ एडवांस ऑफ टीए बाय द फैमिली ऑफ डिसीज्ड, फैमिली ऑफ द डेथ एम्प्लॉय, इफ द फैमिली ट्रेवल्स इन मोर देन वन बैच. एक बैच से ज्यादा में ट्रेवल करते हैं तो उसका क्या रूल होगा? विद इन 1 month आफ्टर कंप्लीशन ऑफ द जर्नी बाय द लास्ट बैच. लास्ट बैच तक का वेट करेंगे और लास्ट बैच जब ट्रेवल कर लेगी उसके 1 महीने के अंतर्गत उसे रेंडर करना है अकाउंट को, एडवांस को. व्हाट इज द टाइम लिमिट स्टिपुलेटेड टू फैमिली ऑफ डिसीज्ड एम्प्लॉय टू कंप्लीट द जर्नी. कब तक उन्हें जर्नी कंप्लीट कर लेनी होगी, जहां भी आना जाना है वो कब तक कर लेंगे? विद इन 1 year ऑफ द डेट ऑफ डेथ. उसके बाद उसका बेनिफिट उसे उनको नहीं मिलेगा. आई होप आई एम वेरी क्लियर टू यू एज फार एज दीज क्वेश्चन आर कंसर्न. क्वेश्चन नंबर 188. वट इज द टाइम लिमिट टू रेंडर अकाउंट ऑफ टी एडवांस ग्रांटेड टू द फैमिली ऑफ द डिसीज. फिर से पढ़ रहा हूं. What is the time limit to render accounts of TA advance granted to the family of the deceased if the family travels in one batch? अगर एक ही बैच में ट्रेवल करें तो मैंने बताया था जो अगर बैचेस में ट्रेवल कर रहे हैं तो जो लास्ट बैच होगा उसके 1 महीने बाद. लेकिन अगर ऐसा है कि एक ही बैच में उन्होंने ट्रेवल किया है
इस केस में हम क्या करेंगे, इस केस में विद इन 1 month ऑफ द कंप्लीशन ऑफ द जर्नी, क्योंकि एक ही बैच है तो भाई लास्ट बैच मान के चलेंगे, फर्स्ट बैच एंड लास्ट बैच। क्वेश्चन नंबर 189, सेकेंड लास्ट क्वेश्चन ऑफ द डे, व्हेन विल द क्लेम ऑफ अ गवर्नमेंट सर्वेंट टू TADA ऑन टूअर ट्रांसफर ट्रेनिंग जर्नी ऑफ रिटायरमेंट स्टैंड 40 फीसद, उसे कब जब्त माना जाएगा, उस क्लेम को कब जब्त माना जाएगा, चाहे वो ट्रांसफर का हो, चाहे ट्रेनिंग का हो, चाहे जर्नी का हो, चाहे डीए का हो, चाहे डीए का। इसमें डेट प्रिस्क्राइब्ड है, ध्यान से देखेंगे, इफ द क्लेम इज नॉट प्रिफर्ड विद इन 60 डेज सक्सीडिंग द डेट ऑफ कंप्लीशन ऑफ द जर्नी, 2 महीने तक यदि आपने क्लेम नहीं किया है तो आप मान के चलिए भूल जाइए उसे, फिर आप उसे क्लेम नहीं कर सकते। हाँ, इट इज ऑन द मर्सी ऑफ द ऑफिस एंड प्रिंसिपल कि वो बैक डेट में आपसे एक्सेप्ट करें, बट एज ए रूल आफ्टर 2 month इफ ऑफ द परफॉर्म ऑफ योर जर्नी डेट इफ यू आस्क फॉर सेटलमेंट इट विल नॉट बी सेटल्ड। द लास्ट क्वेश्चन ऑफ द डे फ्रेंड्स, फ्रॉम द फॉलोइंग सेंटेंस फाइंड द एलिजिबिलिटी एंड कंडीशन फॉर ग्रांट ऑफ TA टू अ नॉन ऑफिशियल मेंबर कमिटी। जो नॉन ऑफिशियल मेंबर है या कमिटी है उसके TA के लिए क्या एलिजिबिलिटी होगी, कैन बी सेंक्शन आफ्टर रिसिप्ट ऑफ रिटर्न अंडरटेकिंग, बिल्कुल ठीक है, कैन बी सेंक्शन सेकेंड एडवांस अंटिल द फर्स्ट एडवांस इज एडजस्टेड, ये भी ठीक है, इन एक्सेप्शनल केस वेयर इट इज डिफिकल्ट टू मीट द कॉस्ट ऑफ लॉन्ग एंड एक्सपेंसिव जर्नी, ये भी ठीक है, इसीलिए हम उसको दे सकते कि भाई बहुत लंबा जाना है उसे, ही कैन नॉट मीट ऑल हिज एक्सपेंसेस हिमसेल्फ, सो एडवांस कैन बी ग्रांटेड, इसका मतलब चारों सही है, ऑल द अबव इज द राइट आंसर। सो फ्रेंड्स, हियर वी एंड विद 190 क्वेश्चन ऑफ GFR, जनरल फाइनेंशियल रूल इज कंप्लीटली ओवर। आई हैव गिवन यू 4 videos, यू मस्ट हैव वॉच्ड इट, part 1, part 2, part 3, part 4। आई डू प्रॉमिस यू दैट आफ्टर दिस आई विल अपलोड अ मैराथन वीडियो at one go, you will be getting all 190 questions. So how did you like it and what is the lacuna, particularly what is the shortcoming in this video, if you tell me, I will try to overcome these things in the next video. So I expect to see you through your comments. You can contact me anytime you want. So wish you good luck for your examination. Thank you, have a nice day, see you.